नमस्कार, स्वागत है आपका फंकी फैक्ट्स में। मौसम बदलने की वजह से या जुकाम फ्लू हो जाने के बाद यदि किसी को खांसी हो जाए तो यह काफ़ी परेशान करने वाला होता है। ऐसे में खांसते खांसते पूरे पेट और पसलियों में दर्द होने लगता है। इससे निजात पाने के लिए हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे जिसके इस्तेमाल से खांसी में तुरंत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। नंबर 1, यदि आपको सूखी खांसी चल रही है तो ऐसे में अदरक का सेवन काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके लिए 1 इंच बराबर अदरक को कूट लें, उसमें 1 चुटकी नमक मिलाकर मुंह में दबाकर रखें। उसका रस धीरे धीरे अंदर जाने दें। 5 से 10 मिनट बाद कुल्ला कर लें। नंबर 2, खांसी के लिए शहद एक बेहतरीन औषधि है। यह न केवल गले की खराश दूर करती है बल्कि गले के संक्रमण को भी दूर करती है। इसके लिए 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करें। नंबर 3, पीपल की गांठ को पीसकर 1 चम्मच शहद मिलाकर सेवन करें। यह काफ़ी कारगर नुस्खा है। नंबर 4, 1 छोटी इलायची, कुछ बूंदे नींबू का रस और आधा चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार सेवन करें। इन उपायों को अपनाकर अपनी खांसी से राहत पाएं एवं जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, YouTube के बेल आइकन को क्लिक कीजिए। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए फैक्ट्स के साथ फंकी फैक्ट्स में।